बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं इंतहाई सादा, बहुत ही मुफीद एक नुस्खे की तरफ आपका तवज्जो दिलाना चाहता हूँ और आप हैरान हो जाएंगे कि उसके मुख्तसर चीज़ है, इंतहाई सस्ती, और लेकिन उसके फ़वाइद जो हैं वो इतने हैं कि हर घर में उसका होना बहुत ज़रूरी है। वो है कि आप कितनी खांसी हो, नज़ला हो, गले में ख़राश हो, यहाँ तक कि आस्थमेटिक जो मरीज़ हैं उन्हें भी दिया गया, उन्हें भी बहुत फ़ायदा हुआ। उन्होंने दुआएं दी कि हमें तो इस जब से ये खाना शुरू किया है उससे हमारे आस्थमेटिक जो अटैक्स होते थे उससे हमें बहुत सारा फ़ायदा हुआ। और खांसी के लिए, गले में इरिटेशन होने के लिए, उनके लिए अल्लाह ताला ने इसके अंदर बहुत ही फ़ायदा रखा है। इंतहाई सादा सा नुस्खा है। आप अजवैन ले लें, अजवैन और आम सस्ती सी चीज़ है, वो लेकर आप किसी फ्राई पान में या किसी तवे पर डालकर उसे जला लें। ऊपर बर्तन कोई रख दें ताकि उसका अंदर ही रहे उसका धुआं वगैरह। तो उसे जलाकर बिल्कुल कोयला की तरह जला लें। जलाने के बाद उसे पीस लें और उसे ग्राइंड करने के बाद किसी बारीक कपड़े के अंदर छान लें ताकि उसकी जो मोटापन है, खुरदरापन जो है वो किसी को गले में खराश न पैदा करे। और चूँकि बच्चों को भी देना होता है, ये बच्चों और बड़ों हर एक के लिए यकसा मुफीद है। विदाउट एनी हेजिटेशन आप उसके लिए दे सकते हैं, बच्चों के लिए दे सकते हैं। और उसमें 100 ग्राम अगर अजवैन जली हुई हो तो 50 ग्राम उसमें हल्दी, लेकिन हल्दी पीसी हुई बाजार से ना लें, बल्कि ख़ुद आप वो गंठिया से लेकर ख़ुद उसे पीस लें। या फिर यह कि जो ताज़ा जो हल्दी है वो लेकर आप उसे खुश्क करके उसे पीस लें। क्योंकि फैसलाबाद यूनिवर्सिटी के अंदर रिसर्च थी कि अजवैन जो है बहुत ही आला किस्म की और बड़ी स्ट्रॉन्ग किस्म का ये एंटीबायोटिक साबित हुई है। और इसी तरह हल्दी के अंदर तो ये मशहूर है और इस पर रिसर्च है कि इसमें स्टेरॉइड काफ़ी मिकदार में पाया जाता है, लिहाजा ये एंटीसेप्टिक भी है और एंटीबायोटिक का भी काम करती हैं चीज़ें। और हल्दी थोड़ी सी मिला लें, मिलाकर बारीक कपड़े में छान लें और छानने के बाद अपने पास महफूज रखें। किसी किस्म की भी खांसी हो, खुश्क हो, बलगमी खांसी के लिए तो बहुत तीव्र हदफ है। गले में इरिटेशन होती हो, गले में खराश हो, रेशा जो है वो नीचे गले में उतरता हो, गिरता हो, ऐसी हालत में आप दिन में 2-3 बार क्वार्टर टीस्पून लेकर और हनी, अच्छा खालिस हनी शहद में मिक्स करके आप दिन में 2-3 दफ़ा या जब भी अटैक हो आप थोड़े से चटाएं तो हैरान कुन आप उसका फ़ायदा महसूस करेंगे। बग़ैर किसी हीला उज्जत के, बग़ैर किसी परेशानी के आप बच्चों को, हर किस्म के बच्चों को दे सकते हैं। बल्कि मैं तो कहा करता हूँ कि हर एक घर में ये होनी चाहिए और मैंने हर घर में दी है। और अल्हम्दुलिल्लाह लोगों ने दुआओं से नवाजा है कि हमें बहुत ज़्यादा बच्चों को बार बार डॉक्टर्स के हॉस्पिटल में जाना पड़ता था, ले जाना पड़ता था। जब से ये हमने नुस्खा बना कर रखा हुआ है, छोटी मोटी जो खांसी, नज़ला वगैरह इस किस्म की चीज़ें हों उसके लिए इसी से इक्तफा करें। हाँ, अलबत्ता अगर कुछ दिन खिलाने के बावजूद भी अगर आराम ना आए तो फिर आप किसी माहिर तबीब या डॉक्टर से ज़रूर रब्ता करें ताकि उसके मज़ीद टेस्ट हो, ताकि कोई और बड़ी किसी परेशानी के बायस ना बन सके। अल्लाह तबारक व तआला शफा का ज़रिया बनाए।